गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आई विद्यासागर वेलकम यू ऑल इन द ई लर्निंग क्लास ऑफ मॉडर्न रिटन स्क्रिप्ट लिस्वा। टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट सब्जेक्ट SPL ऑफ स्टैंडर्ड 8 एंड दिस इज फर्स्ट वीडियो लेक्चर ऑन द टॉपिक अंडरस्टैंडिंग आवर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। डियर स्टूडेंट्स, एज वी नो द टर्म क्रिमिनल, वेन एवर वी टेक दिस वर्ड देन इट ऑफन कम इन योर माइंड दैट इट इज रेफर्ड टू दोज पर्सन हु हैव just done some of the crimes. Yeah, it is real that those person who have committed some of the crime, they will known as criminals. So wherever if any criminals they have done any mistake, any crime, then there must be an organization who will punish him. Yes, that is the judiciary as well as the our police department. Okay, police department helps the judiciary to catch and surrender in front of the court. Wherever the police department, their primary focus is to secure the public. Okay, now as we know that basically, as we know that if any thief is caught, then what used to be happen that he used to caught by the police and an FIR used to be logged in the police station. The term FIR, it means first information report. There the FIR is logged on behalf of the theft. Okay, further after 24 hours the proceeding is toward the court, because court is the place where the right and wrong can be decided. Suppose it also can be happened that that thief is not true and he is only caught on behalf of only suspecting. The same story is narrated here about Mr. and Mrs. Sinde. The story start like, both Mr. and Mrs. Sinde, they were residing in Mumbai in a flat. Okay, in their apartment, Mrs. Sinde, she is finding her gold chain for over an hours, and she just finding within an hours, as she could not find it, then her husband is telling that do it fast, we have to go to the marriage party. She told that how I can be ready, I can't find my gold chains. Then she just thinking that Shanti Hembram, who is the domestic worker in her house, she is thinking and blaming that maybe Shanti, she used to take lot of time to clean my room, maybe she has taken the my gold chain. Okay, now she is just asking with Shanti that whether you have taken my chain. Shanti is saying no ma'am, yani Shanti kehti hai ki maine chain nahi liya hai. So Mr. and Mrs. Sinde, they told that bring your trunk. Kehti hai ki tum apna trunk lao, main usme jo hai देखती हूँ. एंड व्हेन सी ओपन, जब वह खुलती है तो पाती है कि देर इज 10,000 रुपीज इन अ एनवेलप, उसमें एक लिफाफे में जो है वो 10,000 रुपए रखे हुए हैं. नाउ हर सस्पेक्ट इज गोइंग टू बी एक्चुअल, उसका जो संदेह था वो हकीकत में बदलने लगा. दैट हाउ सी ब्राउट 10,000 रुपीज, है ना, इट्स अ बिग सम ऑफ मनी. सो वो कहती है कि मी एंड माई ब्रदर, I have saved for to buy an ox. मैंने जो है एक बैल खरीदने के लिए इन पैसों को जमा करके रखा है. So धीरे धीरे जो है मैंने इस पैसे को बचाए हैं. Again Mrs. Sinde, she is telling no, you have sold my gold chain and this money is in lieu of that. ये पैसे उसके हैं, तुमने मेरे जो हार है उसको बेच दिया. मिस्टर सिंधे
वो जो है क्या करते हैं पुलिस स्टेशन जाते हैं मिस्टर शिंदे, दे रिपोर्टेड अ FIR, वो जो है एक FIR लिखवाते हैं दैट अ गोल्ड चेन हैज़ बीन थेफ्ट फ्रॉम माई हाउस, है ना। और जो सब इंस्पेक्टर होते हैं वो होते हैं राव, ठीक है, दे रिकॉर्डेड, उन्होंने जो है उनकी लिखित कंप्लेन को नोट कर लिया। अब कहते हैं कि मिस शिंदे रिटर्न विद सब इंस्पेक्टर राव, और शिंदे जो है वो इंस्पेक्टर राव के साथ आते हैं। नाउ मिस्टर राव ही इज़ आस्किंग लॉट ऑफ क्वेश्चन विद शांति, शांति को बहुत सारे क्वेश्चन करते हैं, और फाइनली शांति इज गिविंग एक्सक्यूज, शांति बोल रही है दैट इट इज़ माई हार्ड अर्न मनी एंड आई हैव सेव्ड इट विद लॉट ऑफ इन लॉट ऑफ टाइम विद माई ब्रदर, मैंने इसे जो है बहुत सारे समय में अपने भाई के साथ बचाया हुआ है। सो शांति ब्रदर, और फिर क्या करता है कि वो SI राव जो है वो उसे ज़बरदस्ती ले जाकर जेल में बंद कर देता है। नाउ शांति ब्रदर केम सुशील, वो मिस्टर राव से पूछता है, तो मिस्टर राव कहते हैं कि जो भी आपको कहना सुनना है वो आप कोर्ट से जाकर कहिए और बेल ऑर्डर लेके आइए, तब मैं इसको छोड़ दूंगा। लेकिन कहता है कि आपने तो मेरे सारे पैसे ले लिए, सुशील टेलिंग टू मिस्टर राव कि मैंने आपने मेरे सारे पैसे ले लिए, मैं कहाँ से लाऊं और मैं बेल कैसे कराऊं, ठीक है। सो कहता है कि ऑल्दो द कोर्ट ग्रांटेड बेल शांति आफ्टर ए मंथ, और एक महीने बाद जो है कोर्ट प्रक्रिया के बाद वो बेल देती है, एज उसके लिए जो है कोई भी 20,000 रुपये का ग्रांट जो है वो भरने के लिए तैयार नहीं था, ठीक है। तो वो बेल में जो जेल में जो है बहुत परेशान हो जाती है, मानसिक रूप से थक जाती है, और वो सोचती है कि मेरे साथ क्या हुआ, मैंने चोरी भी नहीं की और मेरे पैसे भी ले लिए गए, है ना, क्या यही न्याय है। देन पुलिस फाइल द चार्जशीट इन द मैजिस्ट्रेट कोर्ट, यानी कि कोर्ट में जो है मैजिस्ट्रेट होते हैं, वहाँ पे उन्होंने जो है वो आरोप पत्र दाखिल किया, ठीक है। तो उसमें बताते हैं कि शांति को कोर्ट ने कहा कि आप अगर कोई वकील रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, तो शांति ने कहा मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं वकील रख सकती हूँ। सो यहाँ पे एक चीज़ बताया गया है डियर स्टूडेंट्स, दैट आर्टिकल 22 के अनुसार, जो संविधान में जो है आर्टिकल 22 के अनुसार, प्रत्येक व्यक्ति का यह मौलिक अधिकार है कि वह जो है एक लॉयर, है ना, एक वकील के द्वारा जो है अपने आप को बचा सकता है, है ना, चाहे उसके पास पैसे हो या ना हो। दिस इज ऑल्सो मेंशन इन क्लियरली आर्टिकल 39A ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन दैट प्लेस द ड्यूटी अपॉन स्टेट टू प्रोवाइड ए लॉयर टू एनी सिटीजन हु इज अनेबल टू एंगेज, ओके, ड्यू टू पॉवर्टी एंड अदर डिसेबिलिटी। यानी 39A में यह क्लियरली मेंशन किया गया है कि स्टेट यानी राज्य सरकार जो है उस व्यक्ति के खर्च का निर्वहन करेगी जिसके पास अपनी जो है वो वकील रखने की पैसे नहीं है या किसी गरीबी की वजह से, है ना। तो कहते हैं कि एडवोकेट कमला रॉय मिट शांति इन कोर्ट, और एडवोकेट कमला जो है शांति की तरफ से वो उससे मिलती है। हेयर माई केस पेपर्स, शांति और सुशील ने जाकर अपने केस पेपर कमला रॉय को दिया, ठीक है। कहती है दे फाउंड 10,000 रुपीज इन शांति ट्रंक शेड दैट सी स्टोलिंग, और उसका भाई जो सुशील वो शांति राव शांति को बतलाता है कि रॉय को बतलाता है कि इनके बैग से जो है 10,000 रुपये मिले, और मिस्टर और मिसेस शिंदे जो है वो कहने लगे कि ये हमारे पैसे हैं। कोर्ट में जो है वो क्या होता है कि सारे जो है वो जमा होते हैं, ठीक है, और शिंदे का गोल्ड चेन जो है एंड पोजीशन ऑफ 10,000, और उसके ऊपर शांति के ऊपर ये ब्लेम लगता है कि उनके गोल्ड चेन और उनके जो उनके पास से 10,000 रुपये पाए गए हैं, है ना, यानी कि उसे बेचकर पाए गए। तो यहाँ पे कहता है कि द ट्रायल इज स्टार्टेड, और जो एक जो केस है वो शुरू किया जाता है मुकदमा। सो टेल मिस्टर शिंदे हाउ डिड द गोल्ड चेन गो मिसिंग, मिस्टर शिंदे को पूछा गया कि आखिर वो उनके जो प्रोसिक्यूटर हो रहे होते हैं वो बताते हैं, और मिसेस कमला जो कि डिफेंस लॉयर होती है,
तो कहती है कि मिसेस सिंधे ने कहा कि मैंने इसे ड्रॉअर में रखा हुआ था, ड्रॉअर से मुझे पता नहीं कि कैसे वो जो है मिस हो गए, और शांति ने शायद उसे ले लिया और उसे बेचकर जो है वो उसने पैसे रखे हुए थे। सो कहता है कि बेसिकली जो कमरा रॉय जो है अब उसे क्रॉस एग्जामिन करती है, यानी कि उल्टा पूछताछ करती है कि आपके कहने का मतलब है कि शांति ने आपके हार ले लिए और उसने जो है वो उसे बेचकर 10,000 रुपये कमाए, पर ये शायद आप भूल रही हैं कि पिछले 3 सालों से वह आपके घर काम कर रही है और एक भी चीज़ आपके घर से मिस नहीं हुआ है। इसके अलावा आप प्रति महीने जो है उसे 1,000 रुपये दे रहे हैं, तो क्यों ना वो कुछ पैसे सेव करके भी रख सकती है। सो एडवोकेट रॉय एग्जामिन सुशील एंड एम्प्लॉयर एज डिफेंड विटनेस, और उसके विटनेस को जो है वो मजिस्ट्रेट जो है ध्यानपूर्वक इन चीज़ों को सुन रहे होते हैं। कहते हैं कि और जैसे ही जो है वो मुकदमा कंप्लीट होने को होता है, बहुत नज़दीक होता है, सुशील लर्न और सुशील को पता चलता है दैट मिस्टर राव वो उन्होंने जो है एक बहुत ही सातिर गैंग के अपराधियों को पकड़ा है, जिसमें मिस्टर सिंधे के जो बेटे हैं है ना उसके उसके दोस्त लोग भी उसमें शामिल होते हैं, और जो चेन उनके घर से जो गायब हुआ था वो भी वो बरामद कर लिया गया। इंस्पेक्टर शर्मा कैन यू शो द टेलर्स व्हाट यू हैव फाइंड, आप तो फिर जो है क्रॉस एग्जामिन किया जाता है इंस्पेक्टर राव को, क्या आप बता सकते हैं कि ये जो है चेन ये आपको जो है कहाँ से मिला। नहीं, इंस्पेक्टर शर्मा जो अलग इंस्पेक्टर होते हैं वो इस चीज़ को बताते हैं। तो उन्होंने बताया कि हाँ एक जो है गैंग को पकड़ा गया जिसमें मिस्टर सिंधे के घर से जो चोरी किया गया जो हार था वो पाया गया। कहता है कि जज ने है जो है सारी बातों को बहुत ध्यानपूर्वक सुना और बतलाया दैट इंस्पेक्टर शर्मा एडवोकेट रॉय आग्स बिफोर द जज नाउ एस्टेब्लिश दैट सी इज इनोसेंट एंड सी इज एक्विटेड, यानी वो जो है शांति वो निर्दोष है और उन्हें बरी कर देना चाहिए। शांति यू आर हेयर एक्विटेड, आपको जो है बरी कर दिया जाता है इन द चार्ज ऑफ थेफ्ट चोरी के मामले में। कहता है कि द पुलिस विल हैंड ओवर योर ₹10,000 और कोर्ट ये फैसला देती है कि पुलिस आपके 10,000 रुपये वापस कर देगी, एंड पुलिस कोर्ट जो है पुलिस को वार्निंग भी देती है कि ऐसे केसेस को जो है बहुत ध्यानपूर्वक देख कर ही किसी को गिरफ्तार करना चाहिए, ऐसा नहीं कि जो है शक के आधार पे उसे गिरफ्तार कर लिया जाए। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा दैट इन दिस क्रिमिनल सिस्टम वी हैव सीन द पुलिस पब्लिक प्रोसिक्यूटर डिफेंस लॉयर एंड जज आर द मेन इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर्स हियर। सो यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह है ना एक न्यायिक व्यवस्था के तहत जो है किसी के ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगा, हालांकि ये चीज़ें थोड़ी लंबी हो गई है ना, लेकिन न्याय प्रक्रिया अगर नहीं हो पाती तो शायद ये चीज़ें पूरी नहीं हो पाती। ओके डियर स्टूडेंट्स, रीड द पैराग्राफ एंड कीप वॉचिंग। थैंक यू।